हुण जुलदे पे हैं सही मार्का मोबाइल वास्ते स्टिक गिनण ते एक माइक गिनण। दुकान ते जुलदे पे हैं सामने 5 स्टार वाले कने उत्थों माइक गिनदे हैं ते स्टिक गिनदे हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक है भाई, तबीयत से फिट है? औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल मार्का? उम्मीद करना दोस्तों सारा ठीक ठाक हो। सो मैं काजी इशफाक तो सारे पे मेरा यूट्यूब चैनल काजी इशफाक व्लॉग। अज आखने असी भाई इमरान कने एक घिरनी असी स्टिक ते बिया घिरने माइक। मार्का की आवाज़ ठीक नहीं आती खड़ी ना, पता नहीं शोर फुल शोर आंदे। असा चलो इमरान भाई कने 5 स्टार मोबाइल शॉप ते आखने हैं ते इन्हें कने एक गिनते हैं स्टिक ते बिया गिनते हैं बोया दा माइक। बस इमरान भाई फ्री ठीक इन्हें ये उन्हें सामान आ गया कुछ, ये अपना सामान चेक करे सन, साफ ज़ाहिर है। प्लस आ कुछ टिक की दे सन ते बोया दा माइक भी ते इन्हें आ गया सी सामान। ये मोबाइल आ गए इन्हें कने नवे। काफ़ी नवा मॉडल है एक्स अच्छा, फ्लिप के नाम पे। सही है। तो अच्छी कंपनी है ते ਹੁਣ तक जितने भी मॉडल आंदे रह गए ना सारे ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਂਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ। ਨਵਾਂ ਮਾਡਲ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਹੁਣ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ ਫਲਿਪ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬਲਾ ਕਈ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਲਿਖਿਆ ਸਾਹਮਣੇ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਨਵਾਂ ਮਾਡਲ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਕਰਕੇ ਨਾ ਸਮਾਨ ਬਲਾ ਤੋਂ ठीक है इंशाल्लाह। ये मार्का छोटे मोबाइलों ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵਾਂ ਮਾਡਲ ਹੈ ਫਲਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ। इमरान भाई ਉਹਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਆ। बस ये इमरान भाई अपना सामान चेक की खड़न, तकरीबन सामान सारा बाहरों निकल गया। हुण बस ये अपना बिल वगैरह चेक करे सन उहदे कने गिन करें बिल हुण चेक करेंदे पैन सही इमरान भाई। ये भाई हैं जेह्ड़े कोर्ट दे विचों आए वदन सामान देवन। इमरान भाई दिखा लो हुण स्टिक दो एक स्टिक दिखा लो। ये इमरान भाई से काउंटर दे इस साइड ते आंदे पैन ते लिखेंदे पैन स्टिक। ये वैसे मार्का स्टिक ठीक है। ये ओके हो गया। चालीस तक का बेचेंगे, 40 का बेचेंगे। ठीक है भाईजान। ये नाल इजाफी चीज़ें अगर ठंडी चला रही तो चलाना चाहो वो भी नाल कर दो। ठीक इजाफी चीज़ें ओके हो गया। एक ये स्टिक थी गई थी, एक जड़ा ना वो माइक दे दो। ये वाली मार्का की थी से स्टिक। ये मार्का स्टिक दा ब्लूटूथ है। इमरान भाई एक को ऑन करांदे पैन ते एक को ऑन कर करें मोबाइल नाल कनेक्ट करके चेक करने हैं। ब्लूटूथ कनेक्ट थी गया, सेल्फी स्टिक चेक करके दिए सही ये ओके है। ये भजन माइक ही है, ये रेड सही है। ये मारियो का माइक है डबी वाला, इनका मेरे साथ ठीक है, मतलब बेहतर है, सही है। ये सिंगल जगह चाहिए मारियो HM-H9 ठीक है। तो कैसा भी माइक देने में गोरा का माइक है, डबल क्वालिटी डबल दे माइक है ना, ये दो माइक अंदर है सही है। एक कनेक्टर है ये नाल आईफोन का भी कनेक्टर होंगे ते टाइप सी का कनेक्टर है। सही एक तरह ऑन ठीक है। एक मोबाइल से लागू से दो ही अलग सी लाइट है।
चेक करवाने दी आवाज़ क्वालिटी हाली भी सुनते खड़े हो तुसा ये भी सुनते पे है ना जाना मजीद भी वाला है वो चेक करवाना। अच्छा जी, अब ये हो गया इसके साथ कनेक्ट। अब पहले भी आप हमारी आवाज़ सुन रहे थे, अब भी आप हमारी आवाज़ सुन रहे होगे, तो अब आपने बताना ये कल से आपको लगा के देखते हैं। अस्सलाम क्या हाल है मार्का पहले वाली आवाज़ भी तुसा वो रिकॉर्ड की से तुम्हारे सामने आई ते हुन ये माइक गिद्धे ये माइक लै ते आवाज़ चेक करेंदे पे जिसे सो के भी आवाज़ ये वाली बेहतर है या वो वाली बेहतर है। शोर वाला सिस्टम तकरीबन मेरा ख्याल ख़त्म ही थी गया क्योंकि तो पक्का चलता खड़ा है शहर पक्के की आवाज़ कहना सही है। एक को चार्ज करने से चार्ज करे सो गलाए दो चालू थी उसमें। ओके हो गया जी ओके ठीक है। बाकी अगर मोबाइल एसेसरीज के हवाले नाल तो कोई भी शायद चाहिए होवे कई किस्म के भी ओरिजिनल प्रोडक्ट इंशाल्लाह तो मिलती 5 स्टार मोबाइल पे। कोई भी शायद आईफोन के मुताबिक होवे वीवो दी ओप्पो दी कोई भी ओरिजिनल प्रोडक्ट चाहिए होवे इंशाल्लाह तो हर हाल में मिलती। माइक जेड़ा ई टाइम लगा खड़ा है कुछ चेक करने पे मार का चेक करने पे आवाज़ दर साहब आवाज़ किवें लगी है तो को पहले क्या आई थे हुन क्या आई चेंजिंग क्या आई है मार्का पहले माइक चेक किते ला करी हुन स्टिक दे उत्ते मोबाइल ला करी चेक करने पे सही है जबरदस्त की बात है ना बंद हो गया था तो शोर दी वजह के लाइट तो शीशे जान दे शोर दी वजह के बंद कर। अच्छा मार्का आज का विलाग करने पे थे खत्म है इंशाल्लाह मिलसूँ वाला अगले विलाग दे विच अपना ख्याल रखे सो अल्लाह हाफिज़। यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो चाहते बेल आइकन को प्रेस करो चाह ताकि आने वाली हर वीडियो तक पहुँच सके। शुक्रिया।